हेलो फ्रेंड, एबीसी इंस्टीट्यूट में देख सकते हैं स्टूडेंट्स की आज प्रैक्टिकल क्लास चल रही है यहाँ पे डबल डोर रेफ्रिजरेटर की। क्या कर रहे हो दोस्त आज इसमें? हम गैस चार्ज कर रहे हैं अभी इस टाइम पे। गैस चार्ज कैसे की जाती है? सर गैस चार्ज करी जाती है पहले तो नाइट्रोजन लेना है, उसमें फ्लशिंग करनी है। फ्लशिंग चेक करने के बाद वो करने के बाद उसके बाद में रखना है। उसके बाद वैक्यूम करके 15 मिनट के लिए होल्ड करके उसको 15 मिनट होल्ड करके प्रेशर डाउन जा रहा है कि नहीं ये देखना। अगर डाउन गया तो लीकेज है, ठीक है। अगर डाउन नहीं हुआ तो आप इसमें गैस चार्ज कर सकते हो, ठीक है ना। और जो ये गैस है ये कौन से चार्ज कर रहे हो आप? R134 दिखाओ। आपको एबीसी इंस्टीट्यूट में कैसा पढ़ाया जा रहा है? बढ़िया। बढ़िया। सब प्रैक्टिकल मिलता है आपको? जैसा सारा प्रैक्टिकल है। आप कहाँ से आ रखे हैं सीखने के लिए? करोल बाग बाबा। ओके, देख सकते हैं यहाँ पे स्टूडेंट